पहचानते हैं भूल गए। मैं हूँ आने वरोरा और आज बहुत दिनों बाद वीडियो आ रही है ना। आज कोई त्योहार है। त्योहार तैयार क्या होता है यार? त्योहार। आज कोई त्योहार है, वो है दिवाली। देख तो भाई बाहर पटाखे फूटते हैं। आपको बताऊँ मैं फिलहाल हैप्पी दिवाली टू ऑल ऑफ यू। मेरा थोड़ा बहुत गला खराब है, कोई बात नहीं होते हैं। भाई आज तो पक फोड़ेंगे। आज तो सारे पटाखे फोड़ते रहूँगा। फिलहाल आपको मेरी ड्रेस कैसी लग रही है आईने में दिखाता हूँ आपको। ऐसे तो दिखने वाली पूरी तरह। मैं फ़ोन पे वीडियो बना रहा हूँ और आप देख सकते हो मेरी ड्रेस ये रही। और ये देखो यहाँ पे दिया भी है, ये देखो दिया छोटा सा, ये पॉप ये। तो ये है ये क्या है मैं भूल गया सर। मैं कोई भूला नहीं हूँ। ये क्या रहे शुभ गणेश जी, हाँ शायद। तो यहाँ पर हमने की थी पूजा। ये है दूध और जलेबी का प्रसाद। ये है वो तेल वाला दिया और ये है हमारी लक्ष्मी जी। अबे हाँ, ये है हमारी लक्ष्मी जी। जूम ही नहीं हो रहा था भाई। ये भी है हमारी लक्ष्मी जी। ये है आगे चलते हैं। यह है गणेश जी। ये है अपनी सरस्वती माता। मैं भूल गया कौन है, सॉरी। हाँ तो एक सेकेंड नॉर्मल कर लेते हैं। बाकी सब कुछ ठीक है। आपको रंगोली तो दिखाई भी नहीं, वो भी दिखाना चलते हैं आज। यो रंगोली देखनी है ना। ऐसे एक सेकेंड मैं किधर देख रहा हूँ, मैं को इधर देखना है। तो ये रही अपनी रंगोली। हैप्पी दिवाली। तो वैसे हाँ, मैंने अपने सॉन्ग्स वाले चैनल पे अभी तक दिवाली का गाना नहीं डाला। वो भी डाल रहा हूँ मैं, उसकी एडिटिंग चल रही है अभी। थोड़ा मतलब वो ना एडिट नहीं हो पा रहा, थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गई है। तो मतलब वीडियो में अरे भाई आराम से, मैं वीडियो बना रहा हूँ। हाँ तो वीडियो में उसकी तरह से ग्लिच आ गया उसके सॉन्ग में। तो फिर आप कह सकते हो उसको फिक्स करने में थोड़ा टाइम लग रहा है। तो कल तक वीडियो आ जाएगी शायद। डेकोरेशन लोटस लगाया भाई, देख रहे हो पास में दिया। ये मैंने किया था, अच्छा किया ना। ये सब कुछ मैंने लगाया दिया वगैरह। और इसके नीचे की रंगोली अलग अलग डिज़ाइन है। यहाँ पर ऑरेंज और ग्रीन का, यहाँ पर येलो और ग्रीन का, यहाँ पर येलो और ग्रीन का अलग डिज़ाइन है। वहाँ यहाँ पर नॉर्मल है, कुछ भी नहीं है। और ये ऑरेंज और ग्रीन का, ये भी ऑरेंज और ग्रीन का, और ये भी ऑरेंज और ग्रीन का। और देखो थोड़े बहुत स्पार्कल्स मैंने किए ऑरेंज के और पूरा ग्रीन से ढक डाला। यहाँ पर कैंडल लगाई है और यहाँ पर कैंडल लगाई है। यहाँ पर कैंडल। अबे ये तो अभी से मशीन लग गई, पता नहीं अभी से लगी है ना। इस साइड पर येलो और रेड का है, पता अलग अलग है। और ये मैंने बनाया है ओम, और ये मेरी मम्मी ने बनाया, ये मैंने बनाया है। तो हाँ थोड़ी सी हेल्प ली थी मम्मी से, क्योंकि वैसे ये बन नहीं रहा था। और ये चंद्र बिंदु पे वो जो मतलब क्या बोलते हैं उसको, बिंदी होती है ना, उसके बजाय हमने दिया लगा दिया। वाह तालियां। मैं बजा नहीं सकता, कैमरा गिर जाएगा वरना बता रहा हूँ मैं। हाँ और तो कुछ भी नहीं है आउटसाइड के लिए। बस रात हो रखी है और बाहर का डेकोरेशन देख रहा हूँ भाई घर के। आपको कौन तो भाई अपने पास वाले घर ज़्यादा ही पोल्यूशन हो रखा है इधर है। तो पार्क में आप देख सकते हो भाई सारे दिया चला रहे। और भाई ये हमारी लाइटें है, ये लाइटें लगाई हुई हमने भाई। वो देखो धुआं देख रहे हो आप, ये भाई कैमरा में देखो कैसे दिख रहा है धुआं। फिलहाल ये देखो पार्क देखो इधर जूम करता हूँ मैं उसकी तरफ पे। अबे जूम नहीं हो रहा। हाँ ये देखो भाई अच्छा पूरा घर लाइटों का बनाया हुआ है। यहाँ पे पेड़ आ रहा है तो आपको दिख नहीं रहा होगा थोड़ा बहुत। अबे ये क्या हो गया। हाँ पूरा घर बनाया हुआ है भाई, बहुत अच्छा लगा मेरे को तो।
अभी चलते हैं अंदर। को अभी कहाँ जा रहे हो? अभी तो असली मजा बाकी है। तो नीचे जाकर पता के भी फोड़ रहे हैं, बता भी नहीं, थोड़ी देर बाद फोड़ेंगे। तो ये रे पापा, पापा हेलो बोलो। मैच मत देखो, हेलो हेलो बोलो, हेलो हेलो हेलो। हैप्पी दिवाली। पापा को नानू की बारी है, आराम से चलूंगा। दोबारा बोलो, रिकॉर्ड नहीं हुआ था। नहीं हुआ था? हाँ। सबको हैप्पी दिवाली एंड प्रॉस्पर्स दिवाली। भाई रिकॉर्ड नहीं हुआ था भाई, दोनों ने हैप्पी दिवाली तो 3-4 बार बुलवाना पड़ा भाई। कैमरे का रिकॉर्ड का पता नहीं दबा, पता चला। ठीक है, रंगोली दिख रही है उसे, कितनी अच्छी दिख रही है। हाथ में ब्लैक लाइट। अबे भाई चलो आराम से बैठ पार्टी करते हैं। पार्टी तो कोई भी नहीं करेंगे भाई। भाई व्लॉग हो रहा है ना, तो पता ही होगा मेरे कुछ दिन पहले अपना गेमिंग चैनल खुला था, तो मैंने उसको डिलीट कर दिया, क्योंकि आपको पता ही है मैं वापस नहीं बताऊंगा। और आपको पता नहीं है तो फिर आप मेरे आने वाला सॉन्ग्स चैनल की कम्युनिटी में जाकर देख लो। वहाँ पे मैंने पोस्ट किया हुआ है, पूरा बताया हुआ है कि क्यों हुआ था। मतलब वो वीडियो नहीं है कोई, वो कम्युनिटी में पोस्ट किया हुआ है, तो समझ रहे हो ना आप। तो उसमें मैंने एक पॉपुलर गेम नहीं खेला था, अमंग अस, है ना। अमंग अस का हाइड एंड सीक पोत और फंगल मैप आया था लास्ट अपडेट में। तो भाई क्या बताऊँ, आज मैं अमंग अस खेल रहा था, मतलब आज नहीं कल की बात है। 3 मैच खेले मैंने, तीनों टाइम मैं पोस्टर बना, और भाई मेरी विक्ट्री होगी, और वो भी फुल 1 इम्पोस्टर की भाई मैंने। और साथ में 15 प्लेयर्स, पूरे के पूरे 13 प्लेयर्स को मारकर मैं जीत गया। विक्ट्री। एक बार तो भाई मैं बाहर नहीं, अरे मैं नहीं आ रहा भाई। तो एक बार तो भाई रिएक्टर में मैंने वो सबताज कर दिया, और उसी से बंदे मर गए। अरे भाई ठीक है, नहीं कर पाया रिएक्टर, क्योंकि मैंने रिएक्टर का डोर ही बंद कर दिया। देख रहे फिलहाल भाई। और ना मैंने तीनों चीज कर दिया। रिएक्टर पे मैंने कर दिया, लाइटें बंद कर दी, वो दरवाजे बंद कर दिए सारी जगहों के, और आराम से सबको मार डाला। ऐसे आप भी कर सकते हो। वैसे ये मैंने आइडिया यूट्यूब से ही लिया है, और यूट्यूब से लेकर यूट्यूब पे ही बता रहा हूँ। देख रहे चलाक मत हो रहा बात तो। हैप्पी चिल्ड्रंस डे ऑल्सो भाई, आप लोगों को, बच्चों को मतलब। भाई बाहर का नज़ारा दिखाऊंगा ना, इतने पटाखे फूट रहे हैं भाई, मैं सोच भी नहीं, मैं दिखा नहीं रहा। अभी कैमरा स्विच करता हूँ। भाई जो हालत हो रही है ना, तो देखो वहाँ पर स्काई शॉट फोड़ रहा है बंदा। मेरे को उधर नीचे देखो, नीचे जूम इन मेरे को दिख रहा है, बट आपको नहीं दिख रहा होगा। ए भाई फोड़ जा रहा पटाखे, वो देखो वहाँ पर फोड़ रहा है कोई वहाँ पर फोड़ रहा है, कोई दूसरी साइड पर फोड़ रहा है, वो देखो कोई उधर फोड़ रहे हैं भाई। ये देखो उधर, वो देख रहा है वहाँ पे, देखो आपको हो रहा है, कोई उधर फोड़ रहे हैं, वो देखो देखा, वो देखो भाई कहीं भी बोले जा रहा है भाई। हाँ भाई हम भी फोड़ेंगे, अपना टाइम आएगा। फिलहाल अभी भाई टाइम कितना हो रहा है, 1 सेकेंड टाइम देख रहे थे मेरे को अपने फ़ोन पे। चलते हैं, अभी बज रहे 8:27, अभी तक हम नीचे नहीं गए। चलो भाई नीचे चलते हैं, अब उठा के चला रहे, लेट्स गो। अभी बहुत ज़्यादा रात हो गई है, अभी 9:11 बज रहे हैं भाई। ओके तो इसके अंदर भी पटाखे हैं, और बहुत पटाखे हमने फोड़ दिए। ये ज़्यादा हो गया भाई, फिर रुक जाओ यार, बोल रहे तो इस वीडियो में।
इकट्ठा करो। लूज पड़ी है, लूज पड़ी है। चलो यार, आज की इस वाली वीडियो में ना ही फिलहाल मेरे को पता है, मैं उतरो फिर बाद में रिकॉर्ड करो मत। क्यों? आपको पता है क्यों? एक मिनट। क्योंकि भाई मैंने वो वीडियो क्लिप बनाए पटाखे जहाँ पर हम फोड़ रहे थे, ठीक है। जब उस वीडियो क्लिप को देखा, पाया वहाँ सीढ़ी आई, इतने तेज पटाखे फूट रहे थे भाई, इसलिए अब वो वीडियो क्लिप दोबारा तो बना नहीं सकते, सारे पटाखे ख़त्म हो गए। अभी थोड़े बहुत ही बचे हैं, वो कल चलाएंगे तो उसका ब्लॉग मैं बनाऊंगा। फिलहाल आज की इस वाली वीडियो में इतना ही। अबे मुँह का देख रहे हो? बाय, वीडियो खत्म। मैं ही रद्द कर देता हूँ वीडियो।